ये 5 नात है जिसे मुस्लिम भाई अपने फोन के रिंगटोन पर लगाना सबसे ज्यादा पसंद करते हैं। और नंबर 1 वाले नात को तो आपने भी अपने रिंगटोन में जरूर यूज किया होगा। तो सबसे पहले नंबर 5 पर आता है लियाकुन। नंबर 4 दिलनशी दिलरुबा है मोहम्मद का नाम। नंबर 3 अहवारुन। नंबर 2 पर है इर्तुगरुल गाजी का रिंगटोन। एंड नंबर 1 पर आता है सुबह बदा। अपना फेवरेट नात कमेंट करें, पार्ट 2 में